Science is the systematic study of experiment and their result. विज्ञान कई सारे प्रयोगों और उससे उत्पन्न हुई परिणामों का एक क्रमबद्ध अध्ययन है. We are going to complete the chapter that is growing the new plant. आज हम लोग पिछले पार्ट को पूरा करने का प्रयास करेंगे जिसका नाम पौधों का विकास है. Taking birth by the pre-existing parent is known as reproduction. There are two types of reproduction, sexual and asexual. Plant reproduce by both methods, sexual and asexual. Sexual method produce seed while asexual is the vegetative method for growing new plant from vegetative part of their parents. Seeds are the reproductive part of a plant that consists of a baby plant with the cotyledon that contains food for the baby plant. When the ideal condition come, these seeds generates into a baby plant that develops into a big plant. बीज किसी भी पौधे के प्रजनन अंग है जिसमें छोटे से पौधे का निवास होता है. जब इस बीजों को रोपा जाता है तो नन्हे पौधे इनमें से खिल उठते हैं और यही नन्हे पौधे एक बड़े पौधे का रूप लेते हैं. We are going to discuss about the parts of seed. As you can look into the picture, that there are many parts of seed. It's hilum, micropyle, embryo, seed coat, cotyledon, many more. Plumule and radicle are also the parts of seed. First, we will discuss about hilum and micropyle. Yes, hilum is the small opening in the seed that absorb water, while micropyle is the small opening, tiny opening that allows water and air to get into the seed. आज हम लोग बीज के कई भागों के बारे में बात करेंगे, जैसे कि hilum, micropyle, cotyledon, seed coat, embryo, plumule और radicle. हम सबसे पहले hilum और micropyle के बारे में चर्चा कर लेते हैं. hilum एक छोटा सा छिद्र है जिसके द्वारा पानी बीजों द्वारा सोखा जाता है, जबकि माइक्रोपाइल उससे भी छोटा छेद है जिससे पानी और हवा बीज के अंदर आती है. मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज सीड कोट. सीड कोट इज द आउटर कवरिंग आई द प्रोटेक्टिव कवरिंग ऑफ द सीड दैट प्रोटेक्ट्स द इनर सॉफ्ट पार्ट ऑफ द सीड. यस, जो सीड कोट होता है वो बाहरी कवच है जो कि बहुत ही सख्त होता है और अंदरूनी कोमल भाग को ये रक्षा करता है. सीड कोट. नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज एम्ब्रियो. एम्ब्रियो इज द स्मॉल प्लांट प्रेजेंट इन द सीड. यस, दिस स्मॉल प्लांट एज यू कैन लुक इनटू द पिक्चर present in the seed is called embryo. It has two parts. First part is called radicle, second part is called plumule. As you can see, radicle is the that part of the embryo which grow up into root, while the plumule is that part of the embryo that grows up into the leaf. Embryo ke baare mein ab charcha karte hain. Embryo बीज का वह अंग है जिससे नन्हे पौधे का जन्म होता है. एम्ब्रियो के दो भाग होते हैं, एक रेडिकल दूसरा प्लूमूल. रेडिकल वो भाग होता है जिसमें जड़ बनने की कैपेबिलिटी होती है, जबकि प्लूमूल वो भाग होता है जिससे पत्ते आते हैं. मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज कोटिलेडन. नाउ बेबी प्लांट कैन नॉट सर्वाइव without food. How does this food occur? The food is already
present in the seed, it is in the cotyledons. If the seed is dicot, then it has two cotyledons. If it is monocot, then it has one cotyledon. Here is the picture of dicotyledon. This gives food for the plant, to the baby plant, till it grows into a young one. बीज को बड़ा होने के लिए जो खाने की आवश्यकता है वो उसके बीज पत्री यानी कि कोटिलेडन से मिलती है। बीज पत्री के आधार पर बीजों को दो भागों में बांटा गया है, एक मोनोकोटिलेडन, दूसरा डाइकोटिलेडन। मोनोकोटिलेडन का मतलब होता है कि जिसमें एक ही पत्री होती है, एक ही खाने का स्टोरेज पैकेट होता है, उसमें से एक ही पत्ता आता है, उन सभी बीजों को मोनोकोटिलेडन कहते हैं। जैसे कि हम लोग गेहूं या चावल के दानों में पाते हैं, बीजों में पाते हैं, इसी प्रकार से हम डाइकोटिलेडन में दो बीज पत्री होते हैं, यानी ऐसे बीज जिसमें से दो पत्ते निकलते हैं, जैसे कि चना। चना के जन्मने से उसके नन्हे पौधे में से दो पत्ते होते हैं। Now we will discuss about germination of seed. That means, हम लोग अब बीजों के अंकुरण के बारे में चर्चा करेंगे। The process of converting of a seed into a baby plant that is capable of doing photosynthesis and nurturing itself is known as germination of seed. एक ऐसा प्रक्रिया जिसमें बीज नन्हे पौधे में बदल जाए, ऐसे पूरे प्रक्रिया को जर्मिनेशन ऑफ सीड कहा जाता है। ओके, नॉट ऑल द सीड सोन ऑन सॉइल ग्रोज इनटू अ बेबी प्लांट। सम आर ईटन बाय एनिमल एंड बर्ड्स, सम गेट डाई ड्यू टू बैड कंडीशन ऑफ वेदर और समथिंग एल्स कंडीशन। लेट्स टॉक अबाउट द फेवरेबल कंडीशन ऑफ सीड फॉर इट्स ग्रोथ। फर्स्ट, seed require a perfect temperature for its growth. Seed require water. Seed require air. Seed require a proper distance from the depth of soil, not much below, not much above, to be eaten by animals. They must be placed at a proper distance from the surface of the soil. These are the condition for germination. Now we will talk about dispersal of seed, yani bijo ko phailana. बीजों को कई प्रकार से फैलाया जाता है, जैसे कि डिस्पर्सल ऑफ सीड बाय विंड। विंड टेक्स द लाइटर सीड इनटू द एयर एंड स्प्रेड्स टू द वास्ट राउंड प्लेसेस वेयर दीज सीड्स गेट जर्मिनेटेड एंड ग्रोज अप इनटू अ बेबी प्लांट। हवा के द्वारा बीजों को फैलाना भी एक प्रक्रिया है, जिसमें हल्के बीज जैसे कि रुई के बीज हवा में तैरते हैं और कई दूर जगह पर फैला दिए जाते हैं, जहाँ पे वो नमी वाले मिट्टी के संपर्क में आने पर वो नए पौधों में जन्म जाते हैं। डिस्पर्सल ऑफ सीड बाय वाटर, कई सारे पौधों के बीज पानी के द्वारा भी फैलाए जाते हैं। मैनी सीड्स ऑफ अ प्लांट दैट ग्रोज नियर बाय वाटर बॉडी स्प्रेड देयर सीड थ्रू द हेल्प ऑफ वाटर, फॉर एग्जाम्पल कोकोनट। कई बीजें पानी के द्वारा भी फैलाई जाती हैं, जैसे कि नारियल और कई सारे वनस्पतियों के पौधे। ये जो पौधे होते हैं, जैसे कि नारियल के पौधे, ये अपने बीजों को पानी में छोड़ देते हैं। पानी की लहरें इन्हें कई दूर तक ले जाती हैं। मिट्टी के संपर्क में आने के बाद उनमें से एक नए शिशु पौधे का जन्म होता है, जो कि पूर्ण विकसित नारियल के पेड़ में बदल जाता है। एनिमल ऑल्सो स्प्रेड सीड, जानवर भी बीजों को फैलाते हैं। एनिमल ईट द फ्रूट कंटेनिंग सीड, दे स्प्रेड द सीड आइदर बाय फिजिकल मेथड और बाय देयर बायोलॉजिकल प्रोसेस। जानवर जो है कई प्रकार से बीजों को फैलाते हैं, वो फल जिनमें बीजें होती हैं उन्हें खाकर बीजों को फैला देते हैं, या फिर खाने के बाद उनके द्वारा त्याग किए गए मल से बीज अपने आप फैल जाते हैं।
इतना ही नहीं, कभी कभी उनके शरीर पर कांटे नुमा बीज चिपक जाते हैं जो कि कहीं और जगह पर जाके गिर जाते हैं, जहाँ से एक नन्हे पौधे का जन्म हो जाता है। डिस्पर्सल ऑफ सीड बाय एक्सप्लोजन, बीजों का फटने से भी फैलाव होता है। सम ऑफ द प्लांट व्हेन देयर फ्रूट्स आर राइप्ड देन दे एक्सप्लोड एंड स्प्रेड देयर सीड इनटू द मल्टीपल डायरेक्शन एंड दिस सीड्स ग्रोज अप इनटू एन बेबी प्लांट। कभी कभी कुछ पौधे के फल जब पक जाते हैं तब उनके ये पके हुए फलों में से विस्फोट होता है और बीज वितरित हो जाती है आसपास के सारे जगहों पर, जहाँ से नन्हे नन्हे पौधों का जन्म होता है। फॉर एग्जाम्पल वेजिटेबल सच एज लेडीज फिंगर एंड एज यू कैन लुक इन टू द पिक्चर दीज आर मस्टर्ड सीड्स विच गेट स्प्रेड वेन दे एक्सप्लोड एज केप्ट इन द टब। आप देख सकते हैं कि ये सरसों के बीज हैं, जब ये पक जाते हैं तब अपने आप फूट कर बाहर आ जाते हैं और ये नन्हे पौधों को फैला देते हैं, इसी से नए सरसों का जन्म हो जाता है। नाउ लेट अस डिस्कस द वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन ऑफ प्लांट। फर्स्ट रिप्रोडक्शन बाय रूट। प्लांट रिप्रोड्यूस बाय देयर रूट। सम ऑफ द प्लांट्स सच एज कैरट टर्निप एंड मैनी मोर प्लांट्स इन देयर रूट्स दे आर बर्ड्स। When these buds are cut and dipped into the soil, they are born as a new baby plant. This type of reproduction is called reproduction by root. हम लोग अब ऐसे प्रजनन का बात करेंगे जिसमें पौधे जो है उनके शरीर के अंग से नए पौधों का जन्म हो। सबसे पहले हम लोग जड़ के माध्यम से नए पौधों के जन्म का बात कर लेते हैं। कुछ फल या सब्जियां जैसे कि मूली, गाजर, चुकंदर इत्यादि पौधों में जड़ों में एक कली होता है, बड़ होता है, इनको अगर काट रोपा जाए तो नए नन्हे पौधे का जन्म होता है। इसी प्रकार के रिप्रोडक्शन को रिप्रोडक्शन बाय रूट कहा जाता है। रिप्रोडक्शन थ्रू स्टेम। स्टेम्स आर आल्सो ए वेजिटेटिव पार्ट ऑफ ए प्लांट। इन सम प्लांट सच एज सुगर कैन, rose and many more plants, when their stems are cut in a slight way and they are dipped into the soil, then roots come from these stems and these plants grow into a new baby plant. कुछ पौधों में जैसे कि sugar cane roses में यह गुण होता है कि इनके तनों को अगर तिरछे रूप से काटा जाए और अगर इन्हें मिट्टी में रोपा जाए तो कुछ समय बाद इनमें से जड़ आ जाता है और ये एक पूर्ण विकसित पौधे में बदल जाते हैं। इसी को रिप्रोडक्शन बाय स्टेम कहा जाता है। अंडरग्राउंड स्टेम इज आल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। इन दिस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन द बॉडी पार्ट स्पेशली द बर्ड ऑफ द वेजिटेबल्स इज कट एंड दे आर प्लॉटेड इनटू द सॉइल। दीज बर्ड्स जनरेट्स roots and stem thereafter grows into a new baby plant. In this way a new plant is born. This type of reproduction is found in ginger, potato and many more vegetables. Vegetative reproduction जमीन या मिट्टी के अंदर पाए जाने वाले तनों के द्वारा भी होता है। इन तनों में एक बर्ड जैसा खास आकृति पाया जाता है। जब इस बर्ड को काट कर एक नए जगह पर रोपा जाता है तो इन्हीं बर्ड से नए पौधे का जन्म होता है। इनके उदाहरण आलू, अदरक आदि कई सारे पौधे हैं जिनमें बर्ड मौजूद होता है। नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन दैट इज रिप्रोडक्शन बाय ग्राफ्टिंग। दिस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन ए स्टॉक एंड सियोन। स्टॉक इज द अपर पार्ट ऑफ द स्टेम व्हाइल द सियोन इज द लोअर पार्ट ऑफ द स्टेम व्हिच कंसिस्ट ऑफ रूट। Now, upper part of the stem is taken of a same species but different plant and scion of a same species of different plant. Let's take an example of a red rose and a white rose. Let the stalk of a pink rose is combined with the scion of a red rose. The combination will give a
rose that is of a violet color. This is called grafting. ग्राफ्टिंग एक ऐसा तरीका है जिसमें दो अलग अलग पौधे एक ही प्रजाति के उनको अप्राकृतिक रूप द्वारा जोड़ दिया जाता है। यानी एक पौधे जो कि लाल गुलाब देता है, दूसरा पौधा जो कि सफ़ेद गुलाब देता है। लाल गुलाब के पौधे का जड़ वाला भाग हम तिरछे काटकर अगर सफ़ेद वाले गुलाब का पौधा जिसको तिरछे काट कर उसके ऊपरी भाग को हम लोग जोड़ देंगे सेलो टेप के द्वारा, उसके बाद कई दिनों तक छोड़ दिया जाए तब अपने आप एक नए पौधा का विकास होगा। इस पौधे में ना तो सफ़ेद ना ही लाल गुलाब होगा बल्कि एक नया कलर वो मैजेंटा कलर का फूल आएगा। इसी को ग्राफ्टिंग मेथड कहा जाता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बाय लेडिंग इन दिस मेथड runners of some plants such as strawberry, jasmine, when come in contact with the wet soil, then they grow rooting over their stem. These root grows up into a new plant. When they are fully grown, then they can be cut from the parental plant and shift to the other location. This type of reproduction is called layering. Layering एक ऐसा तरीका है vegetative reproduction का जिसमें कुछ पौधे जैसे कि स्ट्रॉबेरी या फिर जैस्मिन के पौधों का जो तना है वो मिट्टी के संपर्क में आने पर उनमें जड़ आ जाता है, फिर कुछ भाग इनका स्टेम हवा में जो रहता है ऊपरी तरीके से विकसित हो जाता है, जड़ भी उत्पन्न है और तना भी। जब ये पूरी तरीके से विकसित हो जाते हैं तो इनके पेरेंटल प्लांट से इन्हें हटा कर किसी और जगह पर लगाया जा सकता है। इसी प्रक्रिया को लेडिंग कहा जाता है। Move to the next vegetative reproduction, that is reproduction by leaves. In some plant, the leaves are so such capable that the leaves have capability to grow new plant. As you can look into the picture, it is the picture of a bryophyll. The end of the leaf grows a new plant, and not in one, but it in hundred of numbers. This type of reproduction is called vegetative reproduction through vegetative part leaf. कुछ पौधों में खास गुण होता है कि उनके पत्ते एक नए पौधे का जन्म दे सकते हैं, जैसा कि आप तस्वीरों में देख सकते हैं। ये ब्रायोफाइलम का एक पौधा है जिसके पत्ते के किनारे पर एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों की संख्या में छोटे छोटे पौधे जन्म रहे हैं, और ऐसे ही प्रजनन क्रिया को वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन थ्रू लीफ कहा जाता है। स्पोर फॉर्मेशन इज अ टाइप ऑफ वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इन विच स्पोर्स अ स्पेशल स्ट्रक्चर फाउंड इन स्पोरेंजियम ड्यूरिंग दिस फेवरेबल कंडीशन स्पोरेंजियम बर्स्ट आउट एंड हंड्रेड्स ऑफ स्पोर्स स्प्रेड इनटू द रीजन। दीज स्पोर्स give rise to a new plant. For example, bread, when kept for 2 or 3 days in open space, a white patches come to its surface. These white patches sequentially converts into black patch, and whole of the bread gets converted into black surface due to an organism called molds that reproduce through spore formation. Spore formation एक प्रक्रिया है जिसमें एक स्पोरेंजियम नामक एक खास ग्रंथि रहता है जिसमें 100 या उससे ज़्यादा की संख्या में स्पोर्स होते हैं। ये अच्छे वातावरण आने के उपरांत फट जाते हैं और सैकड़ों की संख्या में इनके बीज स्पोर्स फैल जाते हैं जो कि नए पौधे का जन्म देते हैं। जैसे कि ब्रेड में, जब ब्रेड को खुले में 2-3 दिनों के लिए छोड़ा जाता है तो वो पहले सफ़ेद दाग आता है, फिर सफ़ेद दाग धीरे धीरे काले दाग में बदलता है और पूरा का पूरा ब्रेड काला हो जाता है। ये एक खास प्राणी के कारण से होता है जिसका नाम मोल्ड्स है, जिसको फॉल्स फंगस भी कहा जाता है। इसी प्रक्रिया को स्पोर फॉर्मेशन कहा जाता है। नाउ वी विल डिस्कस द न्यू टॉपिक क्रॉप प्रोडक्शन। एग्रीकल्चर इज अ प्रैक्टिस ऑफ ग्रोइंग क्रॉप अलॉन्ग विद एनिमल्स ऑन द फील्ड
while farming is a practice of growing only crops on the field. There are two types of crop, kharif and rabi crop. Kharif crop, all the crop that grows in some crops like maize and rice, etc. requires heavy rains. Such crops are grown from June to October. They are therefore called kharif crops. कुछ फसलें जो कि जून से अक्टूबर के महीने में उगाई जाती हैं, जिनको भारी बारिश की आवश्यकता पड़ती है या अत्यधिक पानी की जरूरत पड़ती है, जैसे कि भुट्टे, चावल इत्यादि, इन सभी को खारिफ क्रॉप कहा जाता है। सम क्रॉप्स सच एज वीट, बीन्स, लेग्यूमिनस प्लांट रिक्वायर्स लाइट विंटर रेन्स। दीज आर planted in November and harvested in the month of April, so they are called rabi crops. कुछ फसलें जैसे कि गेहूँ, बीन्स और दलहन के जितने भी फसल हैं, इनको ठंड की हल्की बारिश की ज़रूरत पड़ती है। इन्हें नवंबर महीने में लगाया जाता है और अप्रैल महीने में इनका कटनी किया जाता है, इसी कारण से इन्हें रबी क्रॉप कहा जाता है। Now we will discuss the different steps required in practicing agriculture. The first step in practicing agriculture is ploughing the field. Ploughing is the preparation of soil for sowing the seeds. The purpose of ploughing is to turn over the upper layer of the soil and bring the fresh nutrient to the surface. It helps in loosening of soil, burying the weeds and allows the soil to hold moisture. Ploughing is done using tractors and oxen. मिट्टी की उगाई ये पहला चरण है खेती का। मिट्टी की उगाई एक साधारण सा तरीका है मिट्टी को बीज रोपने के लिए तैयार करना। इसका मुख्य उद्देश्य मिट्टी के अंदरूनी परत को बाहर निकालना, ताकि अंदर का जो पौष्टिक परत है उसे बाहर सतह पर लाया जाए। इससे मिट्टी को पर्याप्त खाली जगह मिल जाता है, जिसमें हवा और पानी इकट्ठा करके रखा जा सकता है। इससे मिट्टी मुलायम हो जाती है और मिट्टी में उगा हुआ अन्य पौधा जो कि जंगली पौधा होता है वो भी हटा दिया जाता है, और इससे मिट्टी में नमी बढ़ जाती है। नेक्स्ट टॉपिक इज सोइंग ऑफ सीड्स, यानी बीजारोपण। सोइंग ऑफ सीड्स आर अ सेकेंड स्टेप इन प्रैक्टिसिंग एग्रीकल्चर। सीड्स आर सोन बाय फार्मर्स मैनुअली और थ्रू मशीन विच हैव ग्रुप्स कॉल्ड सीड ड्रिल्स। बीजारोपण दूसरा चरण है खेती का। बीज जो होते हैं उन्हें किसान या तो हाथों द्वारा या फिर मशीनों द्वारा रोपते हैं। जो मशीन होते हैं उनमें खास प्रकार का उपकरण होता है, जिसे ग्रुप्स कहा जाता है, और इन ग्रुप्स को होए भी कहते हैं, जिसमें बीज पिरोया जाता है और मशीन मिट्टी को खोदकर अपने आप बीजों को बोते जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप इन प्रैक्टिसिंग एग्रीकल्चर इज एडिशन ऑफ फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर्स आर सब्सटेंसेस दैट प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू द सॉइल। दे आर ऑफ टू टाइप्स, फर्स्ट इज मैन्यूर, सेकेंड इज केमिकल फर्टिलाइजर्स। खेती का तीसरा चरण है खाद का मिट्टी में मिलना। खाद वो पदार्थ होते हैं जो पौष्टिक होते हैं, जो मिट्टी में पौष्टिकता को बढ़ाते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, पहला मैन्योर, दूसरा रासायनिक खाद। मैन्योर्स, इट इज नेचुरल फर्टिलाइजर मेड फ्रॉम रिमेन्स ऑफ डेड एंड डिकेइंग प्लांट्स और फ्रॉम काउ डंग। मैन्योर्स प्राकृतिक खाद को कहते हैं जो या तो मरे हुए जानवर या पौधों के अवशेष से बनाया जाता है या गोबर से बनाया जाता है। केमिकल फर्टिलाइजर्स, दीज आर मैन मेड फर्टिलाइजर
एग्जाम्पल फॉस्फोरस, नाइट्रेट्स एंड यूरिया। अप्राकृतिक खाद या वो रसायन होते हैं जो मानव द्वारा निर्मित हैं, जो मिट्टी की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं, जैसे कि फॉस्फेट, नाइट्रेट और यूरिया इत्यादि। द फोर्थ स्टेप इन एग्रीकल्चर इज इरीगेशन। एवरी फील्ड डिमांड्स वाटर। दिस कैन बी इन नेचुरल फॉर्म और थ्रू मैन मेड स्टेप्स। नेचुरल फॉर्म इज थ्रू रेन। मैन मेड स्टेप्स आर टेकिंग आउट अंडरग्राउंड वाटर एंड स्प्रिंकलिंग ओवर दिस फील्ड। Nowadays, sprinkler is much more used. Sometimes, canals are dug to provide water to the field. Dams control regulates the water of the river. The small segment of water is channeled through the canals, and these canals comes to the farm and provide river water to the फार्मिंग लैंड। खेतों में पानी का पड़ना ये चौथा चरण है खेती का। खेतों में पानी दो प्रकार से पहुंचाया जा सकते हैं, एक प्राकृतिक द्वारा और दूसरा मानव गतिविधियों द्वारा। प्राकृतिक द्वारा बारिश के रूप में खेतों में पानी हमेशा मौजूद होती है, बट जब कभी बारिश नहीं हो पाती है तो मानव गतिविधि जैसे कि जो अंडरग्राउंड वाटर यानी सतह के नीचे के पानी जो होते हैं उन्हें मशीन द्वारा निकाल कर उसे खेतों में छिड़का जाता है, स्प्रिंकलर या कई सारे मशीनों द्वारा, या फिर बड़े बड़े नदियों के विपरीत बांध बनाया जाता है और बांध के पानी को खेतों तक नहरों के माध्यम से पहुंचाया जाता है। द फिफ्थ स्टेप in agriculture is crop protection. After the crop has been grown and successfully made his way, then it must be protected from insects, birds, animals, so that before they are used for consumption they are not get eaten by the insects, pesticides, birds and animals. Crops need to be protected from herbivorous animals. This A fence is created around the field. Pests like mice, rats and insects are also killed by spraying chemicals called insecticides and pesticides. DDT and gamaxin are some common insecticides. Scarecrows are put up in the field to ward off birds. खेती का पांचवा चरण है खेतों में उपजे हुए फसलों का सुरक्षा। ये फसलें जब पूरी तरह से विकसित हो जाती हैं तो इन्हें पशु पक्षी कीट और कई प्रकार के पतंगों द्वारा इन्हें सुरक्षित रखना किसानों की जिम्मेदारी होती है। खेतों के चारों तरफ कांटेदार तार लगा दिए जाते हैं ताकि कोई भी चढ़ने वाले जानवर खेतों के अंदर आ नहीं सके और फसलों को बर्बाद ना कर सके। कीड़े और पतंगों से बचने के लिए कई प्रकार के रसायन का छिड़काव किया जाता है, जिन्हें इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड्स कहा जाता है, जैसे कि DDT या गैमेक्सिन। ये साधारण इंसेक्टिसाइड्स हैं। कभी कभी पंछियों से सुरक्षित रखने के लिए स्केयरक्रो का भी इस्तेमाल किया जाता है। द लास्ट स्टेप ऑफ एग्रीकल्चर इज हार्वेस्टिंग। When the crop is ripe, it is cut down. This process of cutting down ripe crops is called harvesting. It can be done by farmers manually or with the help of machine. खेती का अंतिम चरण होता है कटनी या हार्वेस्टिंग। जब खेत पक जाते हैं तो उन्हें काटना आवश्यक हो जाता है। खेतों पे पके हुए फसल को काटने की प्रक्रिया को हार्वेस्टिंग कहा जाता है या कटनी कहा जाता है। ये किसानों के द्वारा हाथों के द्वारा भी किया जा सकता है या बड़े बड़े मशीनों के द्वारा भी किया जा सकता है। जैसा कि आप फिगर्स में देख सकते हैं, बड़े बड़े मशीन्स बहुत बड़े बड़े फ
फसलों वाले खेतों को काट कर उनमें से फसलों को अलग कर रहे हैं। भारतीय किसान ये कार्य खुरपी से पूरी तरीके से अपने श्रम के बल पर करते हैं। दिस इज द एंड ऑफ द चैप्टर, मीट यू इन द नेक्स्ट चैप्टर, थैंक्स एंड विल मीट यू इन द नेक्स्ट चैप्टर, ओके।